यूट्यूब वर्सेस फेसबुक यानी मेटा, किसमें कमाई ज्यादा। अफसोस ये लाइव ना हो पाया। यूट्यूब के टोटल डाउनलोड्स 2.5 बिलियन, फेसबुक के 2.9 बिलियन। 2.5 और 2.9 बिलियन सर ने कह दिया तो गलत थोड़ी ना होगा। यूट्यूब पर कम से कम 4000 घंटे का व्यू टाइम होगा तो जाके चैनल मोनेटाइज होगा। फेसबुक मोनेटाइज होगा 10,000। कोई इन्हें बताओ कि फेसबुक पे एवरेज व्यूज भी ज्यादा आते हैं घंटे में। यूट्यूब पर कम से कम 1000 सब्सक्राइबर होने चाहिए तभी मोनेटाइज होगा। फेसबुक पर चाहिए 10,000 फॉलोअर्स। तो आपको क्या प्रॉब्लम है? आपका फेसबुक अकाउंट थोड़ी ना है। यूट्यूब वीडियोस को बूस्ट करने के लिए बिल्कुल नहीं बोलता, फेसबुक आपकी जान खा जाता है। यूट्यूब तो नहीं बोलता, लेकिन मैं बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करो, लाइक करो, खत्म।